नमस्कार दोस्तों, मैं आफशा इकबाल आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल ऑल इन वन पर। आइए आज हम जानेंगे बर्ड को हिंदी में क्या कहते हैं। मीनिंग ऑफ बर्ड इन हिंदी। बर्ड का स्पेलिंग होता है BIRD बर्ड। बर्ड को हिंदी में कहा जाता है चिड़िया। बर्ड को हिंदी में कहते हैं चिड़िया। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।